गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप लोग। तो आज हम लोग जा रहे हैं धर्मनगर में एक मैकेनिक के पास अपने बेबी बूसा का रियर ब्रेक शो चेंज करना है। बहुत टाइम से चेंज करना था लेकिन कर नहीं पाया, आज तो करके ही छोड़ेंगे। और देखते हैं, और भी छोटा मोटा कुछ काम होगा तो कर लेंगे। तब तक आप लोग देखते रहिए द त्रिपुरा ड्रिफ्ट। और हाँ, लाइक कमेंट और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं डायरेक्ट मैकेनिक के पास, नहीं तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। वैसे भी मेरा वीडियो थोड़ा कुछ लंबा हो जाता है, ठीक है। शारदा मोटर्स नाम का, शारदा मोटर्स नाम है उनका। इंजीनियर भी है, मतलब छोटा मोटा सर्विस का बहुत सा सामान भी मिलता है, थोड़ा थोड़ा स्पेयर पार्ट भी मिलता है यहाँ पे। तो यही है वो मेरा ब्रेक शो रियर का, जोबिक कंपनी का है। ये भी अच्छा ही होता है, 2 साल तक मेरा चल गया था। इसका प्राइस तो 140 रुपीज़ ले लिया, और ये वाला 80 रुपीज़ ले लिया। इसको भी चेंज करना था, तो चलते हैं, इसको भी सब सेटिंग करने के बाद मिलते हैं। रियर डिस्क ब्रेक वाले बाइक पे रियर डिस्क अगर ब्रेक खोल दिया तो उसको फिटिंग करना बहुत मशक्कत करना पड़ता है।
तो देखते हैं कितना जल्दी हो पाता है, मैकेनिक कितना जल्दी कर पाता है। फाइनली मैं जिस मैकेनिक से रेगुलर अपना बाइक का ट्रीटमेंट कर रहा था, तो वो राहुल नाम का लड़का आ गया, वो हाथ लगा दिया, तो अभी पिंग भी हो गया। वो हाथ लगाते ही मतलब तुरंत सब ठीक हो जाता है। बाइक पे थोड़ा ब्रेक ऑयल भी कम था, तो उसको फिलअप करने के लिए बोला था मैंने, तो अभी उसी का ही काम चल रहा है। थोड़ा फिलअप करना पड़ेगा ब्रेक ऑयल। अभी बारी है टेस्ट ड्राइव लेने का। अच्छे से ठीक हुआ कि नहीं हुआ वो टेस्ट होगा, तो मैंने उसको टेस्ट करने के लिए दे दिया है राहुल को। वो टेस्ट करके अभी बताएगा कैसा है कैसा नहीं है, क्या क्या और कुछ करना पड़ेगा कि नहीं करना, कुछ नहीं, मतलब अच्छे से हुआ कि नहीं हुआ वो बोलेगा। तो फाइनली टेस्ट ड्राइव ख़त्म करके आ गया बाइक। अभी तो बोलेगा क्या क्या हुआ कि नहीं हुआ, अच्छे से हुआ कि नहीं हुआ, अच्छा ही होगा। अभी तो बारी है घर के लिए निकलने का। तो दोस्तों फाइनली मेरा काम कंप्लीट हो गया। मेरा ब्रेक शो का प्राइस भी पड़ा 140, और ड्रम रबर का प्राइस पड़ा 80 रुपीज़, और फिटिंग चार्ज मैंने मैकेनिक को दिया है 100 रुपीज़। मैं जब भी आता हूँ उससे 100 रुपीज़ से ही काम करके चला जाता हूँ। यही फ़ायदा है इस मैकेनिक से काम करने का। तो गाइस, और वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा मेरा, तो मैं वीडियो यहीं पे ख़त्म करना चाहूँगा। ठीक है, हैव ए नाइस डे। और हाँ, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि नया चैनल है, छोटा भाई का सपोर्ट कीजिए, थोड़ा रिक्वेस्ट है सबसे। तो ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग।